ਹਾਲ ਨੇ ਵੀਰੋ? ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਰੱਜੋ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਨਵਾਂ ਟਰੱਕ ਚੱਕ ਕੇ ਤੇ ਟੈਕਸਸ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ। मैं ते रज्जो जी कैसे हो? बढ़िया है। वो देखो कितने बड़े बड़े पहाड़ है भाई। और अभी अज सवेरे ट्रक चक के अभी सोचा भी चाह बनाई जाए, फिर अभी चाह बना के लोड चक के हम अभी तुर पे ते हम अभी जा रहे हैं टैक्सस। और ये देखिए ये बादामों का खेत और ये ट्रक बहुत नेड़े आ गया है आज। हाँ बिस्तरे हम साफ सफाई करके तुहानू फिर दिखावांगे ते लो आनंद। फिर न्यूयॉर्क सैक्रामेंटो तो टैक्सस का असीं तुहानू अपडेट दिंदे रहांगे। आ तो चलिया एक होर वाला काला सैफ्ट वालियां दा ये फिर राज पलटे मिल जाते पंजाबी रेस्टोरेंट ताज़ा मक्की की रोटी पार्किंग 10 तो 10 कहते। ओके जी सी यू गाइस। सी यू गाइस। आ देख मम्मी नूं पुछना, मम्मी ने कहना मझां फिरदियां गावां भाई 150 मझां